स्क्वाड हियर और गेम के अंदर एक न्यू सुपर कार आ चुकी है जो कि रियल लाइफ में भी बहुत सारे लोगों की फेवरेट है इंक्लूडिंग मी, पोर्शे की स्किन। और आज हम लोग उसी की लकी स्पिन या क्रेट ओपनिंग स्पीड ड्रिफ्ट करने वाले हैं। तो अभी तक जिसने भी लाइक नहीं किया लाइक कर दो, क्योंकि आज बहुत सारे लक की जरूरत है भाई। कम से कम नहीं तो 50,000 लाइक कर दो जिसने भी लाइक नहीं किया। जो लोग भी नए चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो ये है भाई पोर्शे की स्किन। हमारे साथ जुड़ चुके हैं बंदूकबाज और छोटा बीनू। चलो भाई।